अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है हाइड्रिलिन सिरप। और इस वीडियो में हम डिटेल से देखेंगे कि हाइड्रिलिन सिरप क्या है, इसके क्या क्या इस्तेमालात हो सकते हैं, इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या है और लास्ट में हम इसकी प्राइस के बारे में भी बात करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले इसका ब्रांड नेम है हाइड्रिलिन और ये कुछ इस तरह की पैकेजिंग में आता है। अब हम इसके यूजेस को डिटेल से देख लेते हैं। तो इसका सबसे पहला यूज है कफ। ये आपको खांसी में आराम के लिए इस्तेमाल होता है। आपको चाहे बलगमी खांसी है या फिर खुश्क खांसी है तो आप इन दोनों में इसे यूज कर सकते हैं और ये आपको खांसी से आराम दिलाता है। इसका दूसरा यूज है वीजिंग ऑफ चेस्ट। अगर आपके सीने में बलगम की वजह से घरघराहट होती है, वीजिंग होती है, तो आप इस सिरप को यूज कर सकते हैं। इसका काम है कि ये आपके सीने से बलगम को थिन करके निकालता है और आपका जो सीने की घरघराहट है वो खत्म हो जाती है। नेक्स्ट यूज है चेस्ट कंजेस्शन। आपके सीने का बंद होना। आपका सीना भी उसी सूरत में बंद होता है जब आपको कोल्ड फ्लू के साथ खांसी हो जाती है और वो बलगमी खांसी होती है, तो लिहाजा आपका सीना उस बलगम की वजह से बंद हो जाता है। आपकी सांस की नालियां बंद हो जाती हैं और उनमें अगर ज्यादा अरसा तक वो बंद रहती हैं तो उनमें इन्फेक्शन भी होना स्टार्ट हो जाता है। लिहाजा ये सीने के बंद होने और उसमें जो घरघराहट होती है उसको खत्म करने के लिए इस्तेमाल होता है। इसका नेक्स्ट यूज है अस्थमा। अस्थमा दमा होता है। दमे से मुराद है आपका जो सांस है वो रुकना शुरू हो जाता है। तो ये दमा में आराम के लिए बहुत ही ज्यादा इस्तेमाल होता है क्योंकि ये जो बलगम है उसको बाहर निकालता है, रिमूव करता है। लिहाजा आपको सांस लेने में आसानी होती है और ये इस दमा के इलाज के लिए भी इस्तेमाल होता है। इसका नेक्स्ट यूज है म्यूकस कफ। ये बलगमी खांसी, जैसे मैं पहले बयान कर चुका हूँ कि ये आपके जिस्म से, आपकी छाती से, आपके फेफड़ों से बलगम को रिमूव करता है। लिहाजा ये बलगमी खांसी के लिए बहुत मुफीद है। अब हम इसके साइड इफेक्ट को देख लेते हैं। तो इसका सबसे पहला साइड इफेक्ट है नाउजिया। आपको मतली हो सकती है। दूसरा है हेडेक, आपको सर दर्द हो सकता है। डिजीनेस, आपको चक्कर भी आ सकते हैं इसे लेने के बाद। और इंडाइजेशन, आपको बदहजमी भी हो सकती है। तो ये इसके पॉसिबल साइड इफेक्ट्स हो गए। अब हम आगे बढ़ते हैं और इसकी डोजेज को डिस्कस करते हैं। तो इसकी डोजेज में 10 ml मतलब 2 टेबल स्पून आप 3 टाइम्स ए डे, आप 2 चम्मच दिन में 3 मरतबा ले सकते हैं अगर आप एडल्ट हैं। जो चिल्ड्रन है जिनकी एज 6 से 12 साल है तो वो 5 ml मतलब 1 चम्मच दिन में 3 मरतबा लेंगे। और जो ऐसे बच्चे जिनकी उम्र 2 से 6 साल तक है तो वो आधा चम्मच दिन में 3 मरतबा लेंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं कि इसे लेना किस तरह से है। तो आप इसे पानी के साथ भी ले सकते हैं और बगैर पानी के भी ले सकते हैं। और इस सिरप को अगर आप खाली पेट हैं तो फिर भी ले सकते हैं और अगर आपने खाना खाया हुआ है तो फिर भी ले सकते हैं। अब हम इसकी प्राइस को डिस्कस करते हैं। तो पाकिस्तान में इसकी जो प्राइस है वो तकरीबन 100 रुपए की एक शीशी मिल जाती है आपको ये सिरप। तो आपको किसी भी अच्छे मेडिकल स्टोर से ये हाइड्रिलिन सिरप 100 रुपए में मिल जाता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, उस वक्त तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।